नमस्कार, मैं अफरोज अली। आप देख रहे हैं एनयू न्यूज़ और आपसे हमारा निवेदन है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। और आज बात करते हैं मौसम के उस मिजाज की जो लोगों पर बरस पड़ा है कहर बनकर। अभी तक लॉकडाउन और कोरोना के चलते हुए लोगों के हाथ से निवाला छीन लिया गया था। परेशान हो गए थे वो लोग, कारोबार की वजह से बड़ा दिक्कत में हैं लोग। गरीब मुश्किल मजदूर तो बहुत ही ज़्यादा मुश्किल की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। लेकिन उसके बाद कुदरत का दूसरा कहर बारिश और ओले बनकर टूट पड़ा है उन पर, जो लोगों की छत और घर छीन लिए हैं उसने। आइए दिखाते हैं कि किस तरह से ओले मानो बारूद के जैसे गिर रहे हैं ज़मीन पर और कैसे हालात बना दिए हैं उन्होंने लोगों के। ग्रामवासियों की कमर टूट चुकी है लॉकडाउन के चलते, और अब उन पर फिर आया संकट और इस बार कर दिया उनके सर की छत को ही